हेलो बच्चों, लेट्स रीड द क्वेश्चन. द हार्ड साउंड डप is produced when. अब हमें चार ऑप्शंस दी है. मिट्रल वेल्व इज क्लोज, सेमिलुनर वेल्व्स आर द एट द बेस ऑफ द aorta gets closed, या ट्राइकस्पिड वेल्व इज ओपन, या मिट्रल वेल्व इज ओपन. तो हमें आइडेंटिफाई करना है ये जो डप वाली साउंड है ना, जो हार्ट प्रोड्यूस करता है, वो कब प्रोड्यूस करता है. सो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन के की कॉन्सेप्ट से. सो द की कॉन्सेप्ट ऑफ दिस क्वेश्चन इज हार्ट साउंड्स. अच्छा, जब भी डॉक्टर हमारी हार्ट बीट सुनने के लिए स्टेथोस्कोप लगाते हैं तो उन्हें दो टाइप की आवाज सुनाई देती है. एक तो होती है लब और दूसरी होती है डप. सो ये दो आवाजें उन्हें आती हैं. अब हमारे लिए ये समझना जरूरी है कि ये आवाज कब आती है. व्हेन. ये है हमारे क्वेश्चन का ऑब्जेक्टिव. सो व्हेन अगर हम पूछे तो लब की साउंड आती है एट द बिगिनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और डब की आती है एंडिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल. अगर एक और वे में इसको समझा जाए, सो बेसिकली लब की आवाज तब आएगी जब एवी वाल्व यानी कि एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व जब वो क्लोज होगे. एट द सेम टाइम अगर हम डब की बात करें तो डब की तब आवाज आएगी जब सेमीलूनर वाल्व जो होते हैं वो क्लोज होते हैं. सो एक चीज जो हमें समझ में आ रही है कि ये लब और डब की आवाज कब आएगी, जब दोनों में से कोई भी वाल्व क्लोज हो रही होगी. सो एक बार समझ लेते हैं कि एवी वाल्व में कौन कौन से पार्ट्स के बारे में हम कंसिडर करते हैं. सो जब हम एवी वाल्व के बारे में बात करेंगे ना, सो इसके अंदर एक तो आ जाएगी मिट्रल वाल्व और दूसरी आ जाएगी आपकी ट्राइकस्पिड वाल्व. ये दो होती है हमारी एवी या एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व. अब अगर बात करें सेमीलूनर वाल्व्स की, सो सेमीलूनर वाल्व होते हैं वो दो चीजों के बनते हैं. अगेन द अयोटिक वाल्व और द पल्मोनरी वाल्व. सो ये हैं हमारे एवी और सेमीलूनर वाल्व. अब जरा हम ऑप्शंस पे फोकस करते हैं. मिट्रल वाल्व इज क्लोज्ड. सो अब अगर हम बात करें हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो कि कह रहा है अबाउट मिट्रल वाल्व. सो मिट्रल वाल्व किसके अंदर आता है? मिट्रल वाल्व आता है हमारे एवी वाल्व के अंदर, और एवी वाल्व के बंद होने से तो हमें लब आवाज सुनाई देती है, डप नहीं. सो ये ऑप्शन गलत हो गया. अब जो हमारा बी ऑप्शन है जो कह रहा है अबाउट सेमी लूनर वाल्व्स. सो सेमी लूनर वाल्व जो है हमारी वो जब क्लोज होगी, सो सेमी लूनर वाल्व जब क्लोज होती है तो कौन सा साउंड प्रोड्यूस करती है? वो प्रोड्यूस करती है डब साउंड, राइट. सो यहां पर हमारा डब साउंड प्रोड्यूस होगा. सो दिस ऑप्शन इज करेक्ट. नाउ अगर हम बाकी दोनों ऑप्शंस भी देखें, ट्राइकस्पिड वाल्व इज ओपन. सो पहली बात, हमारी जो साउंड्स प्रोड्यूस हो रही है वो ओपन पे नहीं, वो क्लोज पे हो रही है. सो सिंपल मीनिंग क्या है कि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी क्लोज है और इधर पे भी क्लोज है. सो सी ऑप्शन तो ऐसे ही गलत हो गया. अगेन डी ऑप्शन, मिट्रल वाल्व इज ओपन. ओपन से थोड़ी आवाज आती है. साउंड कब आएगी? जब कोई वाल्व क्लोज होगी. सो द करेक्ट आंसर फॉर द गिवन क्वेश्चन इज ऑप्शन बी, semilunar valve at the base of aorta gets closed. I hope you have understood it well, students. Best of luck.